निशादिया का फेवरेट फूड आई एम स्टिल सर्चिंग। निशादिया शाम को क्या करती है? निशादिया शाम को उठती है, फ्रेश होती है और अपनी मम्मा के साथ जाती है पार्क में, जहाँ पे निशादिया करती है स्लाइड, स्विमिंग एंड सो मेनी थिंग्स जो उसे पसंद है। हे गाइस, वेलकम टू निशादियाज वर्ल्ड। अगर निशादियाज वर्ल्ड आप लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि निशादिया मेरी बेटी का नाम है और मैं हूँ उसकी मम्मा, जो कि बनाती है लाइफस्टाइल रिलेटेड वीडियो, उसकी शॉपिंग वीडियो और उससे बहुत सारी वीडियोस जो मैं बना सकती हूँ आप लोगों के लिए। सो गाइस, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए इस वीडियो को और शेयर करिए अपनी फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा। सो गाइस, आज का जो वीडियो है वो है मेरे दिल के बहुत ही ज्यादा करीब। क्यों? क्योंकि जब भी मैं वो चीजें निशादिया के लिए करती हूँ तो मैं अपने आप को बहुत ही ज्यादा इन्वॉल्व करती हूँ। सो आप लोग जानना चाहते हैं वो चीजें क्या हैं? चीजें जो मैं निशादिया के लिए बनाती हूँ, प्रिपेयर करती हूँ, उसे खिलाती हूँ, सो मैं उसमें अपने आप को बहुत ही ज्यादा कनेक्ट कर लेती हूँ। सो गाइस, आज मैं आप लोग के साथ उन्हीं रेसिपीज में से कुछ रेसिपीज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आप लोगों को बताने वाली हूँ कि मैं कैसे निशादिया को, अपनी इतनी एक्टिव बच्चे को चार्ज रखती हूँ।
इसी तरह निशादिया को मैं प्यारी प्यारी चीजें देती हूँ खाने के लिए और उसे बहुत ही ज्यादा मजा आता है और इसी तरह वो अपने आप को रखती है चार्ज। तो गाइस, अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिए इस वीडियो को, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। टिल देन बाय बाय।